हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। क्या दोस्तों आपके भी फोन में आवाज़ नहीं आती है? आवाज़ ना आने का कारण दोस्तों कुछ भी हो सकता है। चाहे आपकी फोन के स्पीकर में दोस्तों मिट्टी वगैरह घुसरी हो, धूल मिट्टी हो, चाहे पानी का डस्ट हो, चाहे कहीं पे पानी वगैरह गिर गया हो। इस तरह से आपके फोन के स्पीकर में आवाज़ न आने के कोई भी रीजन हो सकता है। लेकिन आप दोस्तों क्या करते हैं, आप दोस्तों सीधा मार्केट जाने की सोच रहे हैं। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आपको दोस्तों मार्केट जाने की जरूरत नहीं है। मतलब कि आपके फ़ोन को सर्विस सेंटर में डालने की जरूरत नहीं है। आप दोस्तों खुद ही अपने फ़ोन के स्पीकर को बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ठीक कर पाएंगे। मैं आपको आज की वीडियो में कुछ ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिनके करते ही आपके फ़ोन का स्पीकर 10 गुना आवाज़ देने लगेगा। आपको दोस्तों मार्केट जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वहाँ दोस्तों आप लोग यदि मार्केट जाते हैं तो आपकी फ़ोन की कंडीशन बेकार कर देते हैं मार्केट वाले। तो दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। आपके फ़ोन के वॉल्यूम के संबंधित वीडियो में बने रहिए। यदि आप दोस्तों वीडियो को स्किप कर देखेंगे तो दोस्तों आप जान नहीं पाएंगे किस तरह से क्या सेटिंग करनी है आपको फ़ोन में, जिसके बाद आपके फ़ोन के स्पीकर बहुत तेज काम करेंगे और बिल्कुल प्रॉपर तरीके से काम करेंगे, बिल्कुल न्यू की तरह। ठीक है, आइए चलते हैं स्क्रीन पर। स्क्रीन द्वारा बताता हूँ आपको ऐसी कौन सी सेटिंग करनी है। ठीक है, आइए दोस्तों। फ़ोन के स्पीकर सही करने के लिए सबसे पहली सेटिंग आपको करनी है। आपको सबसे पहले दोस्तों अपना क्रोम ब्राउज़र खोलना है। ठीक है, क्रोम ब्राउज़र खोलने के बाद यहाँ पे आपको दोस्तों ऊपर ही सर्च करना है फिक्स माई स्पीकर। ठीक है, इस तरह से आपको डालने के बाद सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर आपके सामने दोस्तों पहली वेबसाइट मिल जाएगी फिक्स माई स्पीकर। यहाँ पे आपको क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको दोस्तों क्या दिया हुआ है, इजेक्ट वाटर फ्रॉम योर फोन स्पीकर आफ्टर गेटिंग इट वेट। यहाँ पे इसका मतलब है ये, यदि आपके फ़ोन में कहीं से धूल मिट्टी या पानी चला गया है तो दोस्तों पानी को कैसे निकालें या धूल मिट्टी को कैसे निकालें। यहाँ दोस्तों आपको एक बटन दिया हुआ है, यहाँ पे मार्क कर दूंगा मैं, क्लिप टैब बटन। इस बटन पर क्लिक करते ही आपके फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ऑन हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पे आपको सबसे पहले जो आपके फ़ोन का वॉल्यूम है वो आपको दोस्तों फुल कर देना है। फिर आपको इस बटन पे क्लिक कर देना है। इस बटन पर क्लिक करते ही आपके फ़ोन में किसी प्रकार का साउंड सुनाई देगा, जिस साउंड की वजह से आपके फ़ोन के स्पीकर की अंदर जो भी धूल मिट्टी होगी या पानी का कण होगा वो दोस्तों अपने आप ही बाहर आ जाएगा। ठीक है, यहाँ से भी आपकी प्रॉब्लम लवा ठीक हो जाएगी। यदि आपकी दोस्तों यहाँ से प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है, अब मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे आपको सेकंड सेटिंग करने के लिए सेटिंग वाले ऑप्शन में आना है। फिर आपको दोस्तों यहाँ पे धीमे धीमे स्क्रॉल करना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको ढूंढना है एसेसिबिलिटी। आपकी फ़ोन में इस तरह से ना दिखाई दे तो दोस्तों यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा वो सिस्टम एसेसिबिलिटी या दोस्तों फ़ोन एसेसिबिलिटी। या किसी के फ़ोन में दोस्तों एसेसिबिलिटी शुरू में ही फोल्डर के रूप में ही दिखाई दे रहा है, या आप दोस्तों ऊपर सर्च कर सकते हैं एसेसिबिलिटी। ठीक है, यहाँ पे मुझे दे रहा है एसेसिबिलिटी। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है। फिर यहाँ पे आपको दोस्तों आपके फ़ोन में एसेसिबिलिटी सेटिंग मिल जाएगी। ठीक है, एसेसिबिलिटी सेटिंग खोलने के बाद यहाँ पे आपको दोस्तों नीचे स्क्रॉल करना है धीमे धीमे, और यहाँ पे आपको दोस्तों एक सेक्शन दिया हुआ है हियरिंग एसेसिबिलिटी। यहाँ पे आपको तो ऑडियो एडजस्टमेंट पे खोलना है, ऑडियो एडजस्टमेंट। ठीक है, ऑडियो एडजस्टमेंट खोलने के बाद यहाँ पे आपको एक सेटिंग दे रहा होगा मोनो ऑडियो। ये सेटिंग दोस्तों अक्सर फ़ोनों में बंद ही होता है। यदि आपका न्यू फ़ोन भी है तब भी आपके फ़ोन में यह सेटिंग ऑफ ही होगा। इस सेटिंग को यदि ऑन कर देते हैं आप तो दोस्तों आपका 50% मैं गारंटी से कहता हूँ आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यदि आपकी प्रॉब्लम यहाँ से भी सॉल्व नहीं होती है तो दोस्तों मैं आपको एक और ट्रिक बताता हूँ, नंबर 1 ट्रिक, जिसके करने के बाद आपकी फ़ोन की 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, जो कि स्पीकर की आवाज़ नहीं आती है आपकी। यहाँ पे आपको दोस्तों क्या करना है, प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को डाउन कर लेना है। इस एप्लीकेशन का नाम दोस्तों मैं आपको बाद में बता दूंगा, पहले मैं आपको इस एप्लीकेशन का यूज बता रहा हूँ। इस एप्लीकेशन को दोस्तों डाउन करने के बाद ओपन कर लेना है। ओपन करते ही आपके सामने नीचे की तरफ इतनी छोटी सी एप्लीकेशन खुलती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन को खोलने के बाद यहाँ पे आपको सेटिंग वाला ऑप्शन दे रहा होगा। सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद सेटिंग वाले ऑप्शन में आ जाना है। ठीक है, यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आपको दोस्तों ये दिया हुआ है शो वॉल्यूम कंट्रोल, ये आपको ऑन कर देना है। नन यूनिफॉर्म बूस्टर, ये भी आपको ऑन कर देना है। इन दो सेटिंग को ऑन रखना है आपको इस एप्लीकेशन के अंदर। ठीक है, यहाँ पे आपको नीचे दिया हुआ है मैक्सिमम अलाउ बूस्टर। ठीक है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पे आपको दोस्तों क्या दिया हुआ है 10%, 30%, 60%, 90%, 100%। ठीक है, यहाँ पे आपका दोस्तों एप्लीकेशन के अनुसार 60% पर सेट होगा। यदि आपके फ़ोन में दोस्तों स्पीकर बिल्कुल ही काम नहीं कर रहा है तो दोस्तों यहाँ पे आप ऊपर जा सकते हैं 50, 40, 60, 30% पे। तो यदि आपका थोड़ा बहुत काम कर रहा है
तो दोस्तों यहाँ पे 70% कर सकते हैं, 80% कर सकते हैं। ये आपको अपने फ़ोन का स्पीकर पहले चेक कर लेना है, फिर आपको दोस्तों यहाँ से आगे पीछे करना है, ठीक है। ये मैं आपको पहले ही बता ही रहा हूँ। यहाँ से आपको तो जैसे कि मैं 60% पे सेव कर देता हूँ, ठीक। 60% पे सेव करने के बाद आपको बैक जाना है। यहाँ पे आपके सामने 2 सेटिंग और दी हुई हैं शुरू में। यहाँ पे दिया हुआ है वॉल्यूम, ये तो आपका दोस्तों नॉर्मल वॉल्यूम है। इसको आप दोस्तों सॉन्ग सुनने में आगे पीछे कर सकते हैं, जैसे कि कितना साउंड चाहिए आपके फ़ोन का। फिर आपको तो यहाँ पे दिया हुआ है बूस्ट, ये आपकी मेन सेटिंग होने वाली है इस एप्लीकेशन में। बूस्ट जैसा कि आपका साउंड दोस्तों, जैसे मैं करता हूँ दोस्तों 10%, यदि आपको तो शुरू में 10% करना है, फिर आपको चेक करना है कि आपके फ़ोन का साउंड सही आ रहा है या नहीं आ रहा है। यदि आपका फ़ोन का साउंड फिर भी ठीक नहीं होता है, फिर आप दोस्तों यहाँ से 20% कर सकते हैं, ठीक है। 20% कर देना। यहाँ से भी आपका दोस्तों साउंड नहीं होता है, फिर आप 30% कर देना, 40 करके दे लेना। 40 तक आपकी प्रॉब्लम दोस्तों 100% ठीक हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आपको दोस्तों एक्सेसिबिलिटी में जाकर सेटिंग बिल्कुल ठीक कर देनी है, जिसके कारण आपके फ़ोन की 100% प्रॉब्लम सॉल्व मेरे हिसाब से हो ही जाएगी। अब मैं बताता हूँ आपको दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम क्या है। यहाँ पे आपको दोस्तों प्ले स्टोर पे आना है और प्ले स्टोर पर सर्च कर लेना है दोस्तों वॉल्यूम बूस्टर। क्या दोस्तों? वॉल्यूम बूस्टर। यहाँ पे आपको दोस्तों बहुत सारी एप्लीकेशन मिल जाती हैं, लेकिन आपको दोस्तों बस ये रेड वाली एप्लीकेशन डाउन करनी है। इस एप्लीकेशन को डाउन कर लेना आप। इस एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों वॉल्यूम बूस्टर। और मैं दोस्तों यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ इस एप्लीकेशन को कितने लोग यूज कर रहे हैं। यहाँ पे आपको साफ साफ दिया हुआ है 50 मिलियन से ज़्यादा लोग इस एप्लीकेशन को बिल्कुल प्रॉपर तरीके से यूज कर रहे हैं। और यहाँ पे आपको रेटिंग इसकी 4.2 मिल जाएगी, जिसका मतलब है कि यह एप्लीकेशन बिल्कुल प्रॉपर तरीके से काम करती है। इस एप्लीकेशन को डाउन करने के बाद आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। वीडियो में जानकारी मैंने आपको सारी दे दी है। दोस्तों मैंने आपको वीडियो में कुछ सेटिंग बता दी हैं, जिनके करने के बाद आपकी फ़ोन की स्पीकर 100% ठीक हो जाएंगे। इन सेटिंगों को यदि आप कर देते हैं तो आपको तो अपने फ़ोन को सर्विस सेंटर पर ले जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप दोस्तों घर बैठे ही अपनी फ़ोन की सेटिंग को ठीक कर अपने फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ठीक कर पाएंगे। और दोस्तों साथ ही में इस सेटिंग को करने के बाद आपकी फ़ोन का वॉल्यूम डीजे से भी तेज बजेगा। ये मैंने प्रैक्टिकल करके देखा हुआ है। इन सेटिंगों का यूज कर मेरे पास एक फ़ोन था, उसमें साउंड बिल्कुल नहीं आता था। इन सेटिंग को करने के बाद मेरे फ़ोन का साउंड बिल्कुल प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। जहाँ पे मेरे फ़ोन में आवाज़ नहीं आया करती थी, वहाँ दोस्तों वही साउंड दोस्तों काफ़ी तेजी से आ रहा है, ठीक है। वीडियो में जानकारी आपको बढ़िया लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। इस तरह की जानकारी मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं, हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। जब तक मेरी राय ना रहे, जय श्री माता।